Hello student, welcome to the third lecture of carbon family. We are in a chapter of P block elements. This is the third lecture of carbon family, that is group number 14. Now in the previous lecture, that is lecture number 2, we have already completed all the allotropes of carbon, that is the crystalline form and amorphous form. In crystalline we have discussed the diamond, graphite and fullerene in very much detail, and in amorphous form we have completed coal, charcoal and lamp black, which is also known as carbon black or soot. After that we have completed, students, the anomalous properties of carbon, why carbon shows anomalous properties and what are the points of difference, हम लोग ने discuss कर लिया था. आज के lecture में हम लोग start करेंगे compounds of carbon. As already discussed in the previous lectures that we have only first and second element in detail and their compounds, right? So the first element of carbon family is carbon and then the silicon. So in this lecture we are going to start with the oxides of carbon. द कंपाउंड ऑफ कार्बन के तौर पर हमारे सिलेबस में सिर्फ दो ही चीजें हैं, वन इज कार्बन मोनोऑक्साइड एंड कार्बन डाइऑक्साइड. सो बेसिकली वी हैव ऑक्साइड्स ऑफ कार्बन. नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट ऑक्साइड्स ऑफ कार्बन, वी हैव देयर प्रिपरेशन, प्रॉपर्टीज एंड यूजेस. सो इन दिस लेक्चर वी आर गोइंग टू कंप्लीट बोथ द ऑक्साइड्स, दैट इज मोनोऑक्साइड एंड डाइऑक्साइड ऑफ कार्बन. ऑक्साइड्स ऑफ कार्बन, द फर्स्ट वन इज गोइंग टू बी कार्बन मोनोऑक्साइड, वेरी इंपॉर्टेंट. फर्स्ट वन is carbon monoxide. For this we have its preparation properties and uses. So let us start with the preparation without wasting time. Preparation. The first method of preparation is a laboratory method. In laboratory it is prepared by the action of concentrated sulfuric acid on oxalic acid or a fumaric acid. Very important statement, dhyan se suno. Oxalic acid or formic acid on reaction with concentrated H2SO4 gives CO gas, that is carbon monoxide. Now if we write the reaction, students, then in case of formic acid is methanoic acid. When it is treated with H2SO4, that is to concentrate it, right? So it gives you CO plus water. ठीक है, तो CO प्लस क्या मिल जाएगा यहाँ पे, वाटर. यहाँ पे सिर्फ एक ही गैस मिलेगा, CO एंड देन वाटर फॉर्म होगा. दिस इज योर फॉर्मिक एसिड. नाउ इफ आई टॉक अबाउट द सेकंड, दैट इज ऑक्सैलिक एसिड. ऑक्सैलिक एसिड सबको पता है, इट इज अ डाई कार्बोक्सिलिक एसिड. और ऑर्गेनिक में मैंने आपको एक ट्रिक दिया था ओम्स गैप्स वाला, ये फर्स्ट डाई कार्बोक्सिलिक एसिड हो गया आपका. तो ये इज फाउंड इन टोमेटो ऑल्सो, ऑक्सैलिक एसिड. ऑक्सैलिक एसिड ऑन ट्रीटमेंट विद कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 concentrated H2SO4, it gives a mixture of two gases, CO, CO2, and definitely beta yahan pe water to side mein eliminate hoga, because sulfuric acid over here act as a dash dehydrating agent. Yaad rakhna MCQ question ke liye, it is a nothing but dash agent, dehydrating agent. जैसे सल्फोनेशन ऑफ बेंजीन हमने पढ़ा है, वहां पे कैटलिस्ट का भी काम करता है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट का भी काम करता है, वैसे यहाँ पे इट इज एक्टिंग एज अ डिहाइड्रेटिंग एजेंट. तो अभी हमारे मन में एक क्वेश्चन आ रहा है कि सर इसमें तो CO2 भी फॉर्म हुआ है, हमको तो प्रिपरेशन ऑफ किसका पढ़ना है, कार्बन मोनोऑक्साइड का. तो स्टूडेंट्स, दिस गैसियस मिक्सचर ऑफ CO एंड CO2, इसमें से CO2 को सेपरेट करने के लिए क्या किया जाता है, इंपॉर्टेंट है MCQ क्वेश्चंस के लिए ध्यान देना. मिक्सचर ऑफ दीज टू गैसेस, दैट इज CO एंड CO2, इज पास्ड थ्रू aqueous solution of NaOH or KOH, through aqueous solution of NaOH or KOH, ठीक है? अगर आप उसको NaOH या फिर KOH में से पास करते हो, हर एक चीज के पीछे रीजन होता है बच्चों, उसको समझने के लिए ट्राई करते हैं. तो आप सबको पता है दिस इज नथिंग बट एन अल्कली, और सबको पता है CO2 जो है वो क्या है बच्चों, एक एसिडिक ऑक्साइड है, और CO मैंने पहले ही बता दिया था वो क्या है, न्यूट्रल ऑक्साइड है. ठीक है ना, सो डेफिनेटली बेटा CO2 जो है वो तो NaOH के साथ रिएक्ट कर लेगा, बट CO का कोई रिएक्शन होने वाला नहीं है. सो CO2 कैन बी सेपरेटेड फ्रॉम CO, तो इससे CO2 सेपरेट हो जाएगा, बिकॉज CO तो है वो NaOH या KOH के साथ रिएक्शन करने वाला नहीं है. ठीक है ना,
अगर हम लोग अंडर प्रेशर अप्लाई करें, एक और इंपॉर्टेंट चीज बोल देता हूँ क्योंकि ये बहुत सारे लोग नहीं बताते, यहाँ से सुनो। अगर अंडर प्रेशर सीओ का रिएक्शन एनएएच के साथ करेंगे तो सोडियम फॉर्मेट बनता है, वो हम लोग प्रॉपर्टीज में पढ़ेंगे, ठीक है। बट हम लोग सिंपल गैस को, मिक्सर को खाली पास कर रहे हैं तो कोई रिएक्शन होने वाला नहीं है, ठीक है। सो दिस इज द फर्स्ट प्रिपरेशन, दैट इज द लेबोरेटरी मेथड। उसके बाद में नंबर टू, इट इज ऑब्टेन बाय रिडक्शन ऑफ metal oxides of heavy metal with carbon, जो आपको बोलते हो, ठीक है ना। ये हम लोग मेटलर्जी में बहुत ज्यादा यूज करते हैं। हम अगर आपने मेरे वीडियोस देखे हैं तो मेटलर्जी में मैंने बहुत बार एक रिड्यूसिंग एजेंट के तौर पे कार्बन को यूज किया है, और ये हम लोग एलिंगम डायग्राम में प्रूव भी कर चुके हैं कि कार्बन इज अ गुड रिड्यूसिंग एजेंट। कार्बन मोनोऑक्साइड इज अ गुड रिड्यूसिंग एजेंट एट लो टेम्परेचर, ठीक है, एंड कार्बन इज अ गुड रिड्यूसिंग एजेंट एट हाई टेम्परेचर, उसका ग्राफ डिक्रीजिंग होता है। तो अगर मैं आयन की बात करूँ हेमेटाइट ओर से, तो यहाँ पे अगर मैं इसका रिएक्शन कर रहा हूँ 3 कार्बन से, तो इट विल गिव यू 2 Fe, दिस इज अ वेल नोन रिएक्शन, एंड 3 CO, तो यहाँ पे CO मिल गया, ठीक है। दूसरा अगर हम लोग जिंक की भी बात करें, जिसमें हम लोग ने सुना होगा स्पेल्टर जिंक, मेटलर्जी में मैंने सिखाया था, इट इज CO फॉर्म मिल जाएगा। सो दिस इज द सेकंड मेथड ऑफ प्रिपरेशन ऑफ व्हाट, कार्बन मोनोऑक्साइड। तो फर्स्ट मेथड वाज लेबोरेटरी मेथड, सेकंड इज बाय रिडक्शन ऑफ मेटल ऑक्साइड्स ऑफ हैवी मेटल विद कार्बन, एंड द थर्ड मेथड ध्यान देना बाय डीकंपोजिशन, ध्यान देना सॉरी बाय डीकंपोजिशन ऑफ कैल्शियम या फिर मैग्नीशियम और बेरियम कार्बोनेट, इनके कार्बोनेट्स को डीकंपोज करेंगे विद जिंक। अगर डायरेक्ट डीकंपोज करोगे तो CO2 गैस बन जाएगा, विद जिंक करोगे तो यहाँ पे बच्चों आपको क्या मिलेगा, CO मिलेगा, ठीक है ना। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मेथड है, बिकॉज इसमें जनरली सब बच्चों को लगता है कि इसमें तो CO2 गैस बन जाएगा, बट अगर मैंने यहाँ पे स्टेटमेंट स्पेसिफाई किया है विद जिंक तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे मैं अभी आपको तीनों की रिएक्शन तो सिमिलर ही होगी, ठीक है, मैं एक रिएक्शन आपको लिख के बता देता हूँ। MgCO3 व्हेन इट रिएक्ट्स विद जिंक इट गिव्स MgO, ठीक है, प्लस ZnO प्लस CO बच गया, तो ये CO गैस बेटा यहाँ पे फॉर्म हो जाएगा। सो दिस इज द थर्ड मेथड ऑफ प्रिपरेशन ऑफ CO, फर्स्ट वन वाज लेबोरेटरी मेथड, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। जब जो नोट्स में लिखोगे तो यहाँ पे वेरी इंपॉर्टेंट लिख देना, बिकॉज ये बहुत बार पूछा जाता है। उसके बाद में फोर्थ एंड द लास्ट मेथड इज इंडस्ट्रियल स्केल पे कैसे बनाया जाता है। सो इंडस्ट्रियल मेथड, लेट अस टॉक अबाउट द इंडस्ट्रियल मेथड। इंडस्ट्रियल मेथड में हमारे पास में 2 मेथड्स हैं, मैं आपको एक एक करके बताता हूँ। फर्स्ट मेथड अगर हम लोग बात करें तो बाय पासिंग सुपर हीटेड स्टीम ऑन कोक, ठीक है। तो अगर मेरे पास में बाय लिख देता हूँ यहाँ पे पासिंग सुपर हीटेड स्टीम और स्टीम ऑन कोक, तो मेरे पास में कार्बन इन द फॉर्म ऑफ सॉलिड है, अगर मैं उसके ऊपर स्टीम पास करूँ, ठीक है ना, स्टीम मतलब वाटर वेपर्स होंगे, बहुत ही ज्यादा गर्म, और टेम्परेचर भी याद रख लेना 473 से 1273 केल्विन के रेंज में, मतलब लगभग 1000 डिग्री सेल्सियस के रेंज का टेम्परेचर, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ नहीं होगा बच्चों, यहाँ पे मिल जाएगा आपको CO गैस प्लस H2 गैस का मिक्सचर, और मैंने आपको हाइड्रोजन चैप्टर में भी बताया था इस गैस के मिक्सचर को ही हम लोग क्या बोलते हैं, वाटर गैस, इट इज नोन एज वाटर गैस। व्हाट इज वाटर गैस, इक्विमोलर मिक्सचर, इक्विमोलर मिक्सचर ऑफ CO एंड H2 इज नोन एज वाटर गैस, इट इज ऑल्सो नोन एज सिंथेसिस गैस, इससे बहुत सारे कंपाउंड हम लोग सिंथेसाइज करते हैं। और आपको मैंने हाइड्रोजन चैप्टर में पढ़ाया भी, वीडियोस देख सकते हो कि ये मिथेनॉल को बनाने में आगे हम लोग यूज करेंगे, ठीक है। सो दिस इज बाय पासिंग स्टीम ऑन कोक, ठीक है, ये हो गया आपका एक मेथड। इसमें याद रखना दिस इज नोन एज विच गैस, वाटर गैस, ठीक है, ये बहुत बार पूछा जाता है। सो ये एक मेथड ऑफ प्रिपरेशन ऑफ क्या है, CO बनाने का एक मेथड ऑफ प्रिपरेशन है। ये CO और H2 का यूज क्या है, मैं आपको जस्ट इसके बाद एक और गैस इंपॉर्टेंट है प्रोड्यूसर गैस, उसके बाद मतलब उसके साथ में बताता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसको साइड में लिख देता हूँ, इट इज ऑल्सो नोन एज सिन गैस, ताकि मेरा एक प्रोड्यूसर गैस का भी इसी के अंदर कवर हो जाए, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम लोग स्टीम की बजाय एयर को भी पास करेंगे, ठीक है, किसको, एयर को, सो बाय पासिंग
एयर इंस्टेड ऑफ स्टीम। अगर स्टीम की जगह पे आप एयर भी पास करोगे तभी भी यही सेम प्रोडक्ट मतलब सीओ मिलेगा, उसके साथ में थोड़ा सा आपको प्रोड्यूसर गैस मतलब सीओ और एन2 का मिक्सचर मिलेगा। मैं आपको बताता हूँ कैसे, ध्यान देना। अगर हमारे पास में कार्बन इन द फॉर्म ऑफ क्या है, सॉलिड कोक है, अगर मैंने इसके अंदर एयर पास की तो सबको पता है एयर के अंदर नाइट्रोजन भी होता है। मैंने एयर लिखा है, ऑक्सीजन नहीं लिखा है। एयर के अंदर क्या होता है, नाइट्रोजन भी होता है। अभी मैंने यहाँ पे 1:4 क्यों लिखा है, बिकॉज सबको पता है एयर के अंदर 78-80% जनरली तो 78% होता है, बट इन जनरल हम लोग बोल सकते हैं कि 80% क्या है, नाइट्रोजन है, और जो रिमेनिंग पार्ट है उसमें बहुत सारे गैसेस होते हैं, बट 20% हम लोग अप्रॉक्स मानते हैं कितना ऑक्सीजन होगा। तो रेशियो देखने जाए तो कितना हो गया, 1:4 ही हो गया ना ऑक्सीजन और ये नाइट्रोजन का। तो इस वजह से हम लोग लिखने के टाइम में क्या लिखेंगे, 1:4। और डेफिनेटली अगर आपको कार्बन मोनोऑक्साइड बनाना है तो यहाँ पे 2CO हो जाएगा। तो इसका आंसर आ जाएगा आपको हीट करने पे सेम यहाँ पे आएगा 2CO+4N2। इस गैस के मिक्सचर को हम लोग बोलते हैं प्रोड्यूसर गैस। दिस मिक्सचर ऑफ टू गैसेस इज नोन एज प्रोड्यूसर गैस। दिस इज अगेन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो स्टूडेंट्स डू रिमेंबर, मुझे स्टूडेंट्स ऑफलाइन में जनरली पूछते हैं सर यहाँ पे 4N2 लिखा, यहाँ पे भी 4N2 लिखा, कैंसिल कर दो ना। नहीं कर सकता, मैंने एयर लिखा था स्टूडेंट्स, तो एयर के अंदर तो N2 गैस कंपलसरली रहेगा। हाँ, अगर मैंने स्पेसिफाई किया होता है यहाँ पे ऑक्सीजन तो फिर बात अलग होती। और अगर मैं स्पेसिफाई करता हूँ ऑक्सीजन, सिर्फ ऑक्सीजन, तो C+O2, बहुत सारे बच्चे सोचते होंगे कि सर ने C+O2 CO क्यों नहीं लिखा। तो डू रिमेंबर, हाँ ऐसा होता है कि लिमिटेड सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन अगर आप प्रोवाइड करते हो तो वहां पे कार्बन मोनोऑक्साइड बनने के चांसेस रहते हैं, बट वहां पे डेफिनेटली CO2 भी बनता ही है। तो याद रखना, आप अगर ये सोच रहे हो कि मुझे कार्बन को जला के C+O2 करके CO मिल जाएगा, तो वहां पे इसके चांसेस तो है डेफिनेटली, बट उसके साथ में बहुत ज्यादा अमाउंट में CO2 भी मिलेगा। बिकॉज जब स्टार्टिंग में ऑक्सीजन ज्यादा रहेगा तो कंप्लीट कंबशन होगा, फिर बाद में धीरे धीरे इनकम्प्लीट कंबशन, जो मैं आपको अल्केन चैप्टर में सिखा चुका हूँ, फिर लास्ट में कार्बन ब्लैक बच जाता है। तो वी कैन नॉट से दैट इससे हम लोग सिर्फ CO मिलेगा, क्योंकि स्टार्टिंग में तो CO2 भी बनेगा। तो स्टूडेंट्स दिस इज योर प्रोड्यूसर गैस। अभी मैं 2 मिनट थोड़ा इसके ऊपर डिस्कशन कर रहा हूँ कि वाटर गैस और ये जो प्रोड्यूसर गैस है दे आर गुड फ्यूल्स। ठीक है ना, मैं यहाँ पे एक नोट लिख लेता हूँ वाटर गैस एंड प्रोड्यूसर गैस दे आर गुड फ्यूल्स। क्यों ऐसा, बिकॉज मुझे एक बात बताना, फ्यूल क्या होता है, मैंने आपको पहले भी बहुत बार बताया, जिसके अंदर भी हाइड्रोजन कंटेंट रहेगा वो एक अच्छा फ्यूल हो जाएगा। तो इसके अंदर तो हाइड्रोजन है, तो जब इस मिक्सचर को आप जलाओगे, तो CO से CO2 बन जाएगा। CO से क्या बन जाएगा, CO2। इट इज एन एक्सोथर्मिक रिएक्शन, तो उसमें भी हीट इवॉल्व होगा। हाइड्रोजन गैस तो आपको पता है हाईली कम्बस्टिबल है, तो उसको भी जलेगा तो वो वाटर में कन्वर्ट होगा। तो डेफिनेटली दोनों के कम्बशन से भी आपको क्या मिल रहा है, एनर्जी मिल रहा है। सो ये क्या हो गया, फ्यूल हो गया। इसके कम्बशन से, फ्यूल इज अ केमिकल सब्सटेंस विच ऑन कम्बशन प्रोड्यूसेस एनर्जी। अगर मैं इसका कॉम्बिनेशन करूं तो यहाँ पे भी मुझे बेटा CO2 और इसका ऑक्साइड बन जाएगा। तो डेफिनेटली इससे भी हमको क्या मिल रहा है, फ्यूल, और या फिर हीट मिल रहा है। इस वजह से बच्चों इसको हम लोग फ्यूल के तौर पे इंडस्ट्री में, एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल्स में, इवन फर्नेसेस में बहुत ज्यादा क्वांटिटी में यूज करते हैं। सो डू रिमेम्बर, वाटर गैस के ऊपर क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रोड्यूसर गैस के ऊपर भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने बहुत सारे बुक्स में देखा है MCQ क्वेश्चंस के फॉर्म में, which of the following is known as producer gas, which of the following is known as water gas, which of the following is syngas or synthesis gas, isko syngas kyun bolte hain wo bhi maine aapko bata diya. So student, this is your completion of the first part, that is preparation of what, carbon monoxide. कार्बन मोनोऑक्साइड मतलब CO, उसका प्रिपरेशन हमने कवर कर लिया। उसमें से फर्स्ट मेथड इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, नो डाउट सब इंपॉर्टेंट है, बट फर्स्ट मेथड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इस रीजन के साथ आपको याद रखना है। और फोर्थ मेथड बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और कभी इसके ऊपर क्वेश्चन आ गया तो मैं गारंटी देता हूँ बहुत सारे बच्चे CO2 ही टिक करेंगे। बट अगर आपने चीजों को अच्छे से पढ़ा है तो आपको बच्चे चीजें अच्छे से याद हो जाएगी। तो स्टूडेंट दिस इज योर फर्स्ट पार्ट ऑफ द लेक्चर, दैट इज प्रिपरेशन। नाउ वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द प्रॉपर्टीज ऑफ CO, जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक बार इसका फोटो लो फिर आगे बढ़ाता हूँ। ओके स्टूडेंट, सो लेट अस हैव अ लुक एट द प्रॉपर्टीज। प्रॉपर्टीज में जो स्टार्टिंग पार्ट है वो थियोरेटिकल है, मैंने पहले से लिख के रखा है, ध्यान से सुनो। थोड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है वो हम लोग डिस्कस करेंगे, रिएक्शंस वाला, ठीक है? तो ध्यान से सुनो, जो थियोरेटिकल है वो याद रखने वाली चीजें मैंने बोर्ड पे लिखी है, ध्यान देना। सबसे पहली बात तो CO इज अ कलरलेस एंड ओडरलेस गैस, इसका कोई कलर, इसका कोई स्मेल नहीं होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड का।
ये पानी के अंदर बहुत ही कम सॉल्यूबल है, बिकॉज जैसे CO2 की बात करें तो वो तो एक एसिडिक ऑक्साइड का, तो वाटर में डिजोल्व होकर अपना H2CO3 एसिड बना सकते हैं, बट इसका तो बड़ा न्यूट्रल नेचर है, सो इट इज स्लाइटली सॉल्यूबल इन वाटर, बहुत ही कम सॉल्यूबल है, ठीक है। जनरली ये सब चीजें, ये वाली चीजें तो याद ही रखने वाली है, बट उसमें भी अगर मैं थोड़ा थोड़ा आपको लॉजिक्स बताते चलूंगा तो वो आपको चीजें इजिली याद हो जाएगी, ठीक है। नाउ सी द थर्ड पॉइंट, इट इज कंबस्टिबल। क्यों कंबस्टिबल है? अभी जस्ट मैंने आपको थोड़े टाइम पहले जब प्रिपरेशन सिखाया था, मैंने बोला था CO एंड H2 के मिक्सचर को हम लोग वाटर गैस बोलते हैं, तो CO का आगे फर्दर कंबशन हो सकता है, तो इससे बेटा हमको एनर्जी प्रोड्यूस करके मिलेगी, सो देयरफॉर इट इज कंबस्टिबल बट डज नॉट सपोर्ट कंबशन, बराबर। ये तो पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ये इट इज कंबस्टिबल मतलब खुद तो जलेगी बट सपोर्ट नहीं करेगी कंबशन के लिए, ठीक है। इंटेंसिटी याद रखने वाला पॉइंट, इंटेंसिटी इज नियरली इक्वल टू द डेंसिटी ऑफ एयर, इसका डेंसिटी ऑलमोस्ट इक्वल है टू द डेंसिटी ऑफ एयर। चलो एक बार चारों पॉइंट रिवाइज कर ले, याद भी कर लीजिए साथ में ताकि आपको इजी हो जाए। इट इज अ कलरलेस एंड ओडरलेस गैस। सेकंड पॉइंट क्या था? इट इज स्लाइटली सोल्यूबल इन वाटर। क्यों स्लाइटली सोल्यूबल? बिकॉज इसका पानी के साथ जनरली कोई रिएक्शन होने वाला नहीं है। देन इट इज कंबस्टिबल बट इट डज नॉट सपोर्ट कंबस्टन। नेक्स्ट, इट डेंसिटी इज नियरली इक्वल टू अ डेंसिटी ऑफ एयर, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट आता है, इट इज न्यूट्रल टू लिटमस। अब ये न्यूट्रल टू लिटमस क्यों हुआ? बिकॉज डेफिनेटली इट इज नाइदर एसिडिक नॉर बेसिक ऑक्साइड, तो इसका न्यूट्रल लिटमस पेपर के ऊपर कोई एक्शन होने वाला नहीं है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज, इट इज नॉट डीकम्पोज बाय हीट। अगर आप CO को हीट करो, ठीक है ना, इन द एब्सेंस ऑफ एयर, तो ये C+O2 में वापस ब्रेक होने वाला नहीं है, ठीक है। तो इसकी वजह से इट इज वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट डीकम्पोज बाय हीट, तो डेफिनेटली आंसर वुड बी CO, तो इसको एक स्टार मार्क करके डाल देना। छोटे छोटे पॉइंट है बट ये सब MCQ के अंदर, क्योंकि इनऑर्गेनिक के अंदर बहुत सारे आप बात क्या होता है, आपके एनसीईआरटी का जो स्टेटमेंट होता है वही एज इट इज क्वेश्चन के फॉर्म में आ जाता है। दिस इज अगेन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, अगर हम लोग कार्बन मोनोऑक्साइड को जलाए, इट बर्न्स विद अ ब्लू फ्लेम, रिमेंबर द कलर, इट बर्न्स विद अ ब्लू फ्लेम टू फॉर्म CO2, सो CO+ ½ O2 गिव्स CO2 एंड द रिएक्शन इज एक्सोथर्मिक। मैंने आपको पहले बोला था इट इज यूज्ड एज अ व्हाट, फ्यूल। CO को आप यूज कर सकते हो फ्यूल के तौर पे, बिकॉज वो CO से CO2 बनाएगा, अभी भी उसके अंदर एक बार ऑक्सीजन और आ सकता है, सो कंबशन और हो सकता है, कंबशन ऑफ फ्यूल प्रोड्यूसेस एनर्जी, सो द रिएक्शन इज एक्सोथर्मिक, ठीक है। नाउ दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, थ्योरेटिकल पॉइंट है बट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर कार्बन मोनोऑक्साइड की बात करें तो बच्चों ये हाईली पॉइजनस गैस है। हाईली पॉइजनस गैस क्यों? इसका रीजन मैं बताता हूँ। अगर हम लोग बात करें तो हमारे RBCs को वो ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट करते हैं, राइट। अगर ऑक्सीजन जो है वो हेमोग्लोबिन के साथ जो है बॉन्ड बनाता है, ऑक्सी हेमोग्लोबिन कंपाउंड बनता है। बट अगर कार्बन मोनोऑक्साइड की बात करें तो कार्बन मोनोऑक्साइड का जो कॉम्प्लेक्स होता है हेमोग्लोबिन के साथ, वो मच मोर स्टेबल देन ऑक्सी हेमोग्लोबिन होता है। तो जो कार्बन मोनोऑक्साइड का जो कॉम्प्लेक्स हेमोग्लोबिन के साथ होता है वो ऑक्सीजन के कॉम्प्लेक्स से कई गुना ज्यादा स्टेबल होता है। इस वजह से अगर ऑक्सीजन भी है और कार्बन मोनोऑक्साइड भी है तो आपका हेमोग्लोबिन कंबाइन करेगा कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ। इन दैट केस क्या हो जाएगा? कार्बोक्सी हेमोग्लोबिन बनेगा। सो दिस इज कार्बन मोनोऑक्साइड, मैंने शॉर्ट में लिखा है हेमोग्लोबिन, HB स्टैंड्स फॉर हेमोग्लोबिन, ठीक है, याद रखना। तो इट फॉर्म्स कार्बोक्सी हेमोग्लोबिन, इट्स अ कॉम्प्लेक्स, सो डेफिनेटली हेमोग्लोबिन का स्ट्रक्चर तो पॉसिबल नहीं है, तो शॉर्ट में हम लोग HB लिख रहे हैं। तो कार्बोक्सी हेमोग्लोबिन कॉम्प्लेक्स बन गया। अभी ये कॉम्प्लेक्स एक बार बन गया तो ये वाला जो हेमोग्लोबिन है क्या वो अभी ऑक्सीजन के साथ कंबाइन हो सकता है? नहीं हो सकता है। तो कार्बोक्सी हेमोग्लोबिन इज नॉट केपेबल टू एब्जॉर्ब ऑक्सीजन नाउ, ये अगर ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब ही नहीं कर पाएगा। तो सबसे पहले बच्चों के मन में एक सवाल आना चाहिए, सर कार्बोक्सी हेमोग्लोबिन क्यों बनता है? बिकॉज कार्बोक्सी हेमोग्लोबिन का कॉम्प्लेक्स जो होता है ऑक्सी हेमोग्लोबिन के कॉम्प्लेक्स से मच मोर स्टेबल होता है, एंड एज अ रिजल्ट ऑफ दिस अगर वो ऑक्सीजन को बेटा ट्रांसपोर्ट ही नहीं कर पाएगा, इट इज नॉट केपेबल ऑफ एब्जॉर्बिंग ऑक्सीजन, तो डेफिनेटली हमको जिंदा रहने के लिए क्या चाहिए? ऑक्सीजन चाहिए। तो डेफिनेटली यहाँ पे क्या होना चालू हो जाएगा? सफोकेशन विल टेक प्लेस एंड दिस फिनोमिनन इज नोन एज एस्फिक्सिया, ठीक है ना, ये बायो को बड़े इसको क्या बोलते हैं? एस्फिक्सिया। तो स्टूडेंट्स ये एक फिनोमेना जिसमें सफोकेशन होता है, ठीक है ना, क्या होता है? सफोकेशन, इसको हम लोग बोलते हैं एस्फिक्सिया। इसके लिए आपने जनरली देखा होगा बहुत बार एडवाइजेबल होता है कि आप एक बंद कमरे में जब सो रहे हो, ठीक है ना, तो एटलीस्ट खिड़की जो जाली वाला तो खुला रहे, या फिर पूरा पैक कमरे में नहीं सोना चाहिए। क्यों? क्योंकि एक उसमें पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ क्या होता है? ऑक्सीजन होता है। तो जब आप सांस लेते हो तो वहां पे क्या बनता है? कार्बन डाइऑक्साइड बनता है। तो धीरे धीरे क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड बन तो रेस्पिरेशन के दौरान बनता है, नो डाउट, बट धीरे धीरे उस रूम के अंदर ऑक्सीजन का लेवल क्या होता जाएगा? कम होता जाएगा। और ऑक्सीजन का लेवल कम होता जाएगा तो डेफिनेटली बच्चों वहां पे फिर कार्बन मोनोऑक्साइड बनने लगेगा, तो फिर वो थोड़ा सा खतरनाक हो सकता है हमारे लिए। इसके लिए आपने देखा होगा
बहुत बार बोला जाता है कि एक रूम के अंदर छोटा है, अगर ठंडी के सीजन में एक बंगला है आपका, तो पूरे खिड़कियां दरवाजे बंद करके आप एटलीस्ट थोड़ा लकड़ियां मत जलाओ, क्यों? क्योंकि वहां पे इनकम्प्लीट कम्बशन से फिर कार्बन मोनोऑक्साइड बनने लगेगा और वो हार्मफुल है बच्चों। सो इस वजह से याद रखना, इट इज दिस फिनोमिनन इज नोन एज व्हाट, एस्फिक्सिया। अभी यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज इंफॉर्मेशन के तौर पे याद रखना, वन पार्ट इन 100 पार्ट्स ऑफ एयर, वन पार्ट इन 100 पार्ट्स ऑफ एयर, वन पार्ट ऑफ CO इन 100 पार्ट्स ऑफ एयर कॉजेज डेथ इन फ्यू मिनट्स, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। सो कार्बन मोनोऑक्साइड इज हाईली पॉइजनस, बिकॉज इसका एक पार्ट अगर 100 पार्ट्स में, इंफॉर्मेशन है याद रखना, अगर इसका एक पार्ट 100 पार्ट्स में अवेलेबल है तो डेफिनेटली इट विल कॉज डेथ एंड इन वॉट, इन फ्यू मिनट्स। सो दिस प्रोसेस और दिस फिनोमिनन इज ऑल्सो नोन एज एस्फिक्सिया। नाउ लेट्स मूव टू द नेक्स्ट वन, कार्बन मोनोऑक्साइड इज अ गुड रिड्यूसिंग एजेंट। व्हाई इट इज अ गुड रिड्यूसिंग एजेंट? डेफिनेटली बच्चों अगर मैं इसका रिएक्शन करवा दूं Fe2CO3 के साथ, तो अभी भी इसके अंदर एक और ऑक्सीजन ऐड हो सकता है, तो यहाँ पे अगर मैं 3 CO ले लूं तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, 2 तो Fe बन जाएगा प्लस 3 CO2 बन जाएगा। तो डेफिनेटली इट्स अ गुड रिड्यूसिंग एजेंट, बिकॉज खुद क्या हो रहा है, ऑक्सीडाइज हो रहा है। जैसे एक और एग्जाम्पल ले लूं, मैं ZnO का रिएक्शन करवा दूं समझो CO के साथ, तो इट विल गिव यू Zn प्लस व्हाट, CO2। तो ऐसे बहुत सारे रिएक्शन है, जैसे PbO मेटलर्जी में बताया प्लस CO गिव्स व्हाट, Pb प्लस व्हाट, CO2। तो ये सब टाइप के रिएक्शन की वजह से बेटा इसको एक एज अ गुड रिड्यूसिंग एजेंट के तौर पे यूज होता है। और मैंने आपको मेटलर्जी में भी सिखाया था, कार्बन मोनोऑक्साइड इज अ गुड रिड्यूसिंग एजेंट एट लो टेम्परेचर, ये मैंने आपको सिखाया था, इट इज अ गुड रिड्यूसिंग एजेंट एट लो टेम्परेचर। और ये हमने प्रूव किया था इसमें से एलिंगम डायग्राम में, एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल में मैंने आपको ये सिखाया हुआ, ठीक है। उसके बाद में अगर हम लोग कार्बन मोनोऑक्साइड की बात करें, तो कार्बन मोनोऑक्साइड में कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में कितने बॉन्ड होते हैं, 3, और इसमें एक ऑक्सीजन, एक जो होता है कोऑर्डिनेट बॉन्ड होता है फ्रॉम ऑक्सीजन टू कार्बन, इसमें एक लोन पेयर होता है, इसमें भी एक लोन पेयर होता है, राइट। नाउ अगर हम लोग बात करें तो इसके अंदर बहुत सारे पाई बॉन्ड्स है, तो डेफिनेटली एक अनसैचुरेटेड कंपाउंड के जैसा काम करेगा, तो इसमें बहुत सारे क्या हो सकते हैं, एडिशन रिएक्शन हो सकते हैं। तो इट फॉर्म्स अ ह्यूज नंबर ऑफ एडिशन कंपाउंड विद नंबर ऑफ सब्सटेंसेस। लाइक मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पे बताऊं, तो कार्बन मोनोऑक्साइड का रिएक्शन अगर हम लोग Cl2 के साथ करें, ठीक है ना, टेम्परेचर प्रेशर के प्रेजेंस में, तो ये CoCl2 बनाता है, जो कि ये पता होगा आपको पॉइजन गैस है, इट इज हाईली पॉइजनस गैस, हाईली पॉइजनस गैस। ये क्लोरोफॉर्म के प्रेजेंस में या क्लोरोफॉर्म के अंदर बनता है, हम लोगों ने ऑलरेडी हैलोजन डेरिवेटिव्स ऑफ अल्केन्स एंड अरेंज में कवर किया है, फॉजिंग गैस, ठीक है। उसके अंदर इथेनॉल डालते हैं इसके फॉजिंग गैस का बनने के लिए, रोकने से, ठीक है। उसके बाद में और भी बहुत सारे कंपाउंड है, जैसे अगर मैं इसका रिएक्शन कर दूँ 2H2 के साथ, ठीक है, तो यहाँ पे मैंने बेटा ये अल्केन चैप्टर में सिखाया है आपको, ये आपका बन जाएगा मिथेनॉल अंडर प्रेशर एंड टेम्परेचर, राइट, 150 to 160 डिग्री सेल्सियस के रेंज में। अगर हम लोग बात करें CO का रिएक्शन करें अगर हम लोग सल्फर के साथ, तो ये कार्बोनिल सल्फाइड बना देगा, ये भी एक कंपाउंड है जो एडिशन कंपाउंड्स में बन रहा है। तो स्टूडेंट्स ये टाइप के रिएक्शंस भी क्या है, पॉसिबल है, बिकॉज इसके अंदर क्या है, पाई बॉन्ड है। विथ मेटल्स लाइक निकल है, आयन है, इट फॉर्म्स मेटल कार्बोनिल, जो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स में हमने पढ़ा है, जैसे आपने पढ़ा होगा मॉन्ड्स प्रोसेस, याद है सबको, मॉन्ड्स प्रोसेस में इट कंबाइन विद 4 CO टू फॉर्म निकल टेट्रा कार्बोनिल, जो मॉन्ड प्रोसेस में एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल्स में प्यूरिफिकेशन में यूज हुआ था, ठीक है ना, वेपर फेज प्यूरिफाइंग, वेपर फेज रिफाइनिंग या वेपर फेज प्यूरिफिकेशन में हमने पढ़ा है। Fe के साथ रिएक्ट करके ये आपके न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स है FeCO5। तो स्टूडेंट्स दीज आर व्हाट कॉम्प्लेक्सेस ऑफ व्हाट, कार्बोनिल दैट इज CO विद व्हाट डिफरेंट मेटल्स लाइक आयन एंड सॉरी Fe एंड निकल, ये हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं स्टूडेंट। तो दिस इज बेसिकली व्हाट प्रॉपर्टीज ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड। इसके बाद अगर हम लोग यूजेस की बात करें, तो यूजेस के अंदर हम लोग इसको सबसे पहले एज अ फ्यूल के तौर पे यूज करेंगे। अब एक काम करिए, इसका फोटो लो, फिर मैं आगे CO एंड CO2 दोनों साथ में कवर करता हूँ। फोटो ले लो। नाउ इफ यू टॉक अबाउट द यूजेस ऑफ CO, द फर्स्ट यूज इज इट इज यूज्ड एज अ फ्यूल, इट इज यूज्ड एज अ फ्यूल in the form of water gas and producer gas, in the form of water gas, ये already discuss कर दिया मैंने, ठीक है, CO and H2 and producer gas, that is CO2
CO plus NO, correct? Now, इसका और क्या use है? हम लोगों ने वहां पे पढ़ा था, it is used in the preparation of very important compounds like methanol है, उसके बाद में फॉजिन गैस है, ये poisonous गैस उन सबको बनाने में used in the preparation of we can say number one forging gas highly poisonous gas उसके बाद में methanol है formic acid भी बनाया जा सकता है methanol and formic acid formic acid वाला reaction जो मैंने आपको बताया नहीं मैं आपको बता देता हूँ जैसे अगर CO का reaction NaOH के साथ करोगे तो भी आप बोलोगे सर NaOH के साथ तो CO का reaction नहीं होना चाहिए तो neutral oxide है but under pressure अगर अंडर प्रेशर इन दोनों का रिएक्शन करवाया जाए तो ये आपको देगा सोडियम फॉर्मेट इसके अंदर एसिड डाल के आप इसका एसिडिफिकेशन करके फॉर्मिक एसिड वापस प्रिपेयर कर सकते हो सो दिस रिएक्शन इज अगेन इंपॉर्टेंट थर्ड इट इज यूज्ड एज अ रिड्यूसिंग एजेंट जो ऑलरेडी हम लोग पढ़ चुके हैं और मेटलर्जी में ये हम लोग बहुत डिटेल में पढ़ चुके हैं रिड्यूसिंग एजेंट ठीक है रिड्यूसिंग एजेंट के तौर पे यूज कर चुके इन एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल लिख देता हूं इन एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल्स वन मोर यूज विल राइट इट इज यूज्ड इन द प्यूरिफिकेशन ऑफ निकल इन माल्ट प्रोसेस इट इज यूज्ड चीजों को लिंक करते पढ़ो बेटा तो आपको इजी लगेगा इट इज यूज्ड इन रिफाइनिंग और प्यूरिफिकेशन ऑफ निकल In extraction of metals. उस चैप्टर में हमने ये पढ़ा है एंड द प्रोसेस इज कॉल्ड एज मॉन्स प्रोसेस पढ़ा है एक और था याद है किसी को वेन आर्कल प्रोसेस यस ये कौन सा प्रोसेस है मॉन्स प्रोसेस है नाउ स्टूडेंट्स दीज आर द यूजेस ऑफ व्हाट कार्बन मोनोऑक्साइड इफ यू टॉक अबाउट द स्ट्रक्चर ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड स्ट्रक्चर ऑफ CO तो इसका स्ट्रक्चर कैसे होता है वो भी देख लेते हैं कार्बन है अपने चार इलेक्ट्रॉन के साथ में एकदम बेसिक्स के साथ बताता हूँ ध्यान देना उसके आउटर मोस्ट शेल में चार इलेक्ट्रॉन्स है ठीक है ना ऑक्सीजन के पास में आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स है छह इलेक्ट्रॉन्स है बराबर है अपने दोनों ऑक्टेट कंप्लीट करना चाहते हैं तो इसका एक इलेक्ट्रॉन और इसका एक इलेक्ट्रॉन मिलकर एक बॉन्ड बना देगा फिर इसका एक इलेक्ट्रॉन और इसका एक इलेक्ट्रॉन मिलकर बॉन्ड बना देगा तो कहना से ऑक्सीजन का तो बॉन्ड कंप्लीट हो चुका है ऑक्सीजन का तो सर ऑक्टेट कंप्लीट हो चुका है कैसे तीनों मेरे साथ दो इलेक्ट्रॉन चार यहाँ से दो और दो कितने हो गए चार एक बॉन्ड मतलब दो इलेक्ट्रॉन तो पांच छः ये सात और ये आठ हो गया बट अगर हम लोग ध्यान से देखें तो कार्बन का ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है कार्बन का ऑक्टेट कंप्लीट क्यों नहीं है बिकॉज यहाँ पे सिर्फ अभी भी ध्यान से देखोगे तो दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे है और यहाँ से चार इलेक्ट्रॉन तो टोटल कितना हो गए स्टूडेंट छह ही हो गए तो कार्बन का ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है तो अभी इन दैट केस व्हाट हैपेंस इज कार्बन अपना अगर इलेक्ट्रॉन इसको देता है इसको ऑक्सीजन की तरफ डोनेट करता है बीइंग अ लेस इलेक्ट्रॉन नेगेटिव बिकॉज ऑक्सीजन तो अपना इलेक्ट्रॉन देगा नहीं क्यों वो तो क्या बोलेगा मैं तो मोर इलेक्ट्रॉन नेगेटिव थोड़ा सा समझिए अच्छे से बिकॉज ये कोऑर्डिनेशन में मैं बहुत ज्यादा डिटेल में बताता हूँ कि मेटल के ऊपर कार्बोनिल का ऊपर जो होता है उसके ऊपर मेटल के ऊपर नेगेटिव चार्ज कब आता है पॉजिटिव चार्ज कब आता है उसके अंदर इसका बहुत बड़ा रोल होता है तो ध्यान से सुनिएगा यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो कार्बन अगर इलेक्ट्रॉन यहाँ से ट्रांसफर भी करे तभी भी इसका तो ऑक्टेट कंप्लीट होने वाला नहीं है बिकॉज ये अगर बॉन्ड बना भी दे तो पहली बात तो ऑक्टेट कंप्लीट होगा नहीं और दूसरी बात ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन ले नहीं सकता बिकॉज इट इज अ सेकेंड पीरियड एलिमेंट तो ऑक्टेट कंप्लीट होने के बाद एक्सपांड नहीं कर सकता ठीक है तो डेफिनेटली ये वाला तो पॉसिबल नहीं है तो इसमें ऑक्सीजन को ही अपना जो लोन पेयर है वो इसकी तरफ ट्रांसफर करना पड़ेगा ऐसे दिस इज नॉट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन दिस इज अ कोऑर्डिनेट बॉन्ड ठीक है ना तो ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड होता है अगर आपने कोऑर्डिनेट बॉन्ड बताया है तो प्लस माइनस लिखने की जरूरत नहीं है सो दिस इज कार्बन मोनोऑक्साइड हैविंग ट्रिपल बॉन्ड बिटवीन कार्बन एंड ऑक्सीजन अभी देखो ये दो और इलेक्ट्रॉन हो गए सो दो चार छह और ये दो आठ तो इसका ऑक्टेट कंप्लीट इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट है बट इसमें द बॉन्ड इज मूविंग फ्रॉम डैश टू डैश मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव टू लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव तो जब हम लोग इसका ऑक्सीडेशन स्टेट निकालते हैं तो इसको प्लस टू गिनेंगे और इसको माइनस टू गिनेंगे ठीक है जनरली हम लोग को प्लस थ्री माइनस थ्री गिनना चाहिए बट पॉसिबल नहीं है क्योंकि ये बॉन्ड किससे किससे मैंने रेडॉक्स आप मेरे वीडियोज देख सकते हो कोऑर्डिनेट बॉन्ड अगर
ठीक है ना, कोऑर्डिनेट बॉन्ड अगर लिख देता हूँ, चलो अगर कोऑर्डिनेट बॉन्ड मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव से लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव की तरफ है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव से लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव की तरफ है, तो उसको ऑक्सीडेशन स्टेट निकालने में काउंट नहीं करना है, ठीक है। दूसरी बात, यहां पे अगर हम लोग बात करें तो ये कौन सा बॉन्ड हो गया, सिग्मा बॉन्ड गिनेंगे इसको, इसको पाई, इसको भी पाई गिनेंगे, तो स्टूडेंट्स एक सिग्मा बॉन्ड और एक लोन पेयर है, तो डेफिनेटली दिस कार्बन इज डैश हाइब्रिडाइज एसपी हाइब्रिडाइज, दिस कार्बन एटम इज एसपी हाइब्रिडाइज्ड, याद रखना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सो दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ व्हाट, कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है। आगे हम लोग को इसको यूज करना है किसमें, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में। उसके बाद आते हैं सेकेंड ऑक्साइड ऑफ कार्बन, ये हो गया पूरा यूजेस कंप्लीट, नाउ वी आर स्टार्टिंग विद कार्बन डाइऑक्साइड, दिस इज अगेन इंपॉर्टेंट, कार्बन डाइऑक्साइड विच इज CO2। तो इसके बारे में भी हमको पहले प्रिपरेशन कवर करना है, फिर प्रॉपर्टीज एंड यूजेस भी कवर करना है, ठीक है। तो लेट्स स्टार्ट विद द प्रिपरेशन फर्स्ट, कैसे इसको प्रिपेयर किया जाता है स्टूडेंट्स। सो द फर्स्ट मेथड ऑफ प्रिपरेशन, अगर हम लोग किसी भी कार्बन कंटेनिंग सब्सटेंस को या ऑर्गेनिक कंपाउंड को जिसके अंदर कार्बन तो होता ही है उसको जलाएंगे तो आपको क्या मिलेगा, CO2 मिलेगा ही मिलेगा। सो बाय बर्निंग और बाय कंबशन ऑफ एनी कार्बन कंटेनिंग सब्सटेंस, कार्बन कंटेनिंग सब्सटेंस और कंपाउंड, कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड, ठीक है। जैसे अगर मेरे पास में सिर्फ कार्बन ही है, इन द प्रेजेंस ऑफ एक्सेस सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन इट विल फॉर्म CO2। अगर मेरे पास में हाइड्रोकार्बन है प्लस O2, जैसे मीथेन है, मीथेन राइट, गोबर गैस, तो यहाँ पे आपको मिलेगा CO2 प्लस 2H2O। ये भी एक मेथड ऑफ प्रिपरेशन हो गया। इवन अगर हम लोग अल्कोहल है इनको बर्न करें तो कोई भी जिसमें कार्बन है उसको बर्न करोगे तो आपको CO2 तो मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है ना। सो आप रिएक्शन में अगर कोई बैलेंस नहीं है तो आप बैलेंस कर सकते हो, ठीक है। दूसरा अगर हम लोग बात करें दूसरा मेथड, दैट इज लेबोरेटरी मेथड, ये हम लोग स्कूल सेक्शन से पढ़ते आ रहे हैं। अगर आप किसी भी मेटल कार्बोनेट या मेटल बायकार्बोनेट, मेटल कार्बोनेट या फिर बायकार्बोनेट का रिएक्शन एसिड के साथ करते हो तो आपको तीन प्रोडक्ट मिलते हैं। मैं स्कूल सेक्शन में भी बहुत बार मैंने देखा है, बहुत सारे बुक्स में लिखा होता है कि कार्बन बायकार्बोनेट एंड कार्बोनेट्स का रिएक्शन एसिड के साथ रिएक्शन करेंगे तो तीन प्रोडक्ट बनता है, सॉल्ट वाटर एंड CO2 गैस, एंड दिस CO2 गैस व्हेन पास थ्रू लाइम वाटर इट टर्न्स लाइम वाटर मिल्की, वो हम लोग पढ़ चुके हैं, ठीक है। ऑलरेडी आप लोग ने स्कूल सेक्शन में पढ़ा होगा ये, और ये हम लोग ने एस लॉग में भी पढ़ा हुआ है, ठीक है। चलो तो अगर हम लोग कोई भी मेटल कार्बोनेट ले लेते हैं जैसे Na2CO3, और बायकार्बोनेट का मतलब होता है क्या, HCO3 राइट, सो NaHCO3। यहाँ पे आप कोई भी बायकार्बोनेट कार्बोनेट ले सकते हो, इसका रिएक्शन अगर मैं HCl के साथ करूँ तो ये आपको देगा क्या, NaCl सॉल्ट वाटर एंड CO2 गैस, ठीक है ना। मैं बैलेंस नहीं कर रहा हूँ, आप लोग कर लीजिए, बहुत सिंपल बैलेंस रिएक्शन स्कूल सेक्शन के रिएक्शन ये। यहाँ पे भी क्या मिलेगा, NaCl प्लस H2O प्लस CO2 गैस। तो ये तरीके से आप क्या बना सकते हो, CO2 गैस को प्रिपेयर कर सकते हो। सो फर्स्ट मेथड इज सिंपल, इट इज वेरी सिंपल, क्या, बाय कंबशन ऑफ व्हाट, एनी कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड, एंड सेकेंड इज लेबोरेटरी मेथड। अभी इसके बाद हम लोग इंडस्ट्रियल मेथड के बारे में बात करेंगे, जिसमें आपने मेटल कार्बोनेट्स जो होते हैं, जैसे आप लोग एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल में CaCO3 है उसको हीट करेंगे तो उससे CaO सेपरेट हो जाएगा और CO2 गैस बनेगा, वो हम लोग डिस्कस करेंगे। एक बार इसका फोटो ले लो फिर आगे बढ़ते हैं। थर्ड मेथड ऑफ प्रिपरेशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, दैट इज द इंडस्ट्रियल मेथड ऑफ प्रिपरेशन, इज बाय हीटिंग, बाय हीटिंग, वेरी सिंपल मेथड, by heating carbonates and bicarbonates, bicarbonates and carbonates of electropositive metals, right? Electropositive metals के bicarbonates और carbonates को जब आप heat करते हो तो आपको क्या मिलेगा, कार्बन डाइऑक्साइड मिलेगा, और ये इंडस्ट्रियल मेथड है, हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल में। जैसे अगर मैं एक एग्जांपल दूं CaCO3 का, व्हेन इट इज हीटेड टू अप्रोक्सीमेटली 1200 केल्विन इट ब्रेक्स अप इनटू क्विक लाइम प्लस CO2 गैस, ठीक है, और इसको हम लोग एज अ फ्लक्स के तौर पर यूज करते ही है, ठीक है। अगर मैं बात करूँ
बाइकार्बोनेट का एक एग्जांपल की दिस कंपाउंड ऑन हीटिंग गिव्स Na2CO3 माइनस H2O यहां पे लिख देता हूं और यहां पे आपको CO2 मिल जाएगा. सो दिस इज वन ऑफ द इंडस्ट्रियल मेथड. इंडस्ट्रियल मेथड ये है. इवन आपने फर्मेंटेशन भी सुना होगा, ठीक है ना, ग्लूकोज है इन सब का जो ऑर्गेनिक ऐसे सेलुलोज है इनका फर्मेंटेशन. अगर हम लोग ग्लूकोज का फर्मेंटेशन करेंगे तो आपको क्या मिलता है, इथेनॉल मिलता है और साथ में CO2 गैस मिलता है. दिस इज द इंडस्ट्रियल मेथड ऑफ प्रिपरेशन ऑफ व्हाट, CO2 गैस. नाउ इफ वी टॉक अबाउट द प्रॉपर्टीज ऑफ CO2 गैस, प्रॉपर्टीज ऑफ CO2 गैस, तो सबसे पहला जो प्रॉपर्टी वो है बच्चों, इट इज अ कलरलेस, ओडरलेस, थोड़ा बड़ा ही लिखता हूं, एंड टेस्टलेस गैस. इसका कोई टेस्ट होता नहीं. इट इज कलरलेस, ओडरलेस एंड टेस्टलेस गैस. दूसरा, इट इज हेवियर देन एयर, हेवियर देन एयर. नाउ तीसरी बार, इट इज स्लाइटली सॉल्युबल इन वॉटर, स्लाइटली सॉल्युबल इन वॉटर. बट याद रखना ये एसिडिक ऑक्साइड है, डेफिनेटली सोल्युबिलिटी ज्यादा होनी चाहिए, बट अगर आप थोड़ा भी प्रेशर बढ़ाओगे तो सोल्युबिलिटी बढ़ते जाएगी, ठीक है ना. बट ऑन इंक्रीजिंग प्रेशर, ऑन इंक्रीजिंग प्रेशर द सोल्युबिलिटी ऑल्सो इंक्रीजेस. इसमें सोल्युबिलिटी बढ़ते ही जाएगी, सोल्युबिलिटी इंक्रीजेस, बराबर है. अगर हम लोग बात करें फोर्थ एंड वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट की, तो सबको पता है CO2 इज नॉन मेटल ऑक्साइड, इट इज एन एसिडिक ऑक्साइड, एसिडिक ऑक्साइड, ठीक है ना. सो जब वो वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो ये अपना एक वही सेम ऑक्सीडेशन स्टेट वाला क्या बनाएगा, एसिड बनाएगा. जैसे मैं अगर आपको रिएक्शन लिख के बताऊं, H2O प्लस CO2 दोनों मिलके क्या बना लेंगे, H2CO3 बना लेंगे, H2CO3, जिसका नाम क्या है, कार्बोनिक एसिड. और ये कम रिएक्शन जो है वो रिवर्सिबल है. आपने देखा होगा जो कोल्ड ड्रिंक्स होते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स के अंदर बेटा जो जैसे आपने देखा होगा पेप्सी है, थम्स अप है, इन सब में उसमें से बबल्स कंटिन्यूअसली निकलते रहते हैं जब आप उसको ग्लास में डालते हो, तो वो कौन सा बबल्स होते हैं, CO2 गैस के बबल्स होते हैं, बिकॉज उसके अंदर कौन सा एसिड होता है, कार्बोनिक एसिड होता है. और कार्बोनिक एसिड एक क्या है, वीक एसिड ही है. सो दिस इज कार्बोनिक एसिड एंड दिस इज लेस स्टेबल. तो जैसे ये बनेगा वैसे टूटने लगेगा, H2 और CO2 और CO2 गैस के फॉर्म में निकलते जाएगा. सो इट इज अ व्हाट, इट इज एन एसिडिक ऑक्साइड और वाटर के साथ रिएक्शन करके क्या बनाता है, कार्बोनिक एसिड बनाता है, कार्बोनिक एसिड, याद रखना, ठीक है. तो अभी डेफिनेटली अगर ये एसिडिक ऑक्साइड है तो बेस के साथ रिएक्शन करना चाहिए इसने फिर, ठीक है ना. सो रिएक्शन विद NaOH, अगर मैं इसका रिएक्शन करूं NaOH के साथ, याद करो जब मैंने आपको ऑक्सैलिक एसिड का रिएक्शन बताया था, यस, ऑक्सैलिक एसिड को कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 के साथ हीट करते हैं तो CO और CO2 बनता था. उसके बाद में मैंने CO2 को सेपरेट करने के लिए, CO2 को सेपरेट करने के लिए उसको किसमें से पास किया था, मिक्सचर ऑफ CO एंड CO2 को हमने NaOH या फिर KOH में से पास किया था. क्यों, क्योंकि जैसे ही CO2 को हम NaOH के सोल्यूशन में से पास करेंगे, इट विल फॉर्म व्हाट, Na2CO3, ठीक है ना. क्या बना देगा वो, Na2CO3 बना देगा. क्यों Na2CO3, बिकॉज ये कौन सा ऑक्साइड है, एसिडिक ऑक्साइड है. अगर ये एसिडिक ऑक्साइड है, ठीक है, तो डेफिनेटली ये पानी के साथ रिएक्शन करके क्या बनाएगा, NaOH एक्वस लिया ना आपने, सॉलिड थोड़ी लिया, NaOH एक्वस लिया, तो H2CO3 बनेगा. और H2CO3 क्या है, एसिड है. और ये बेस के साथ, ये क्या है, बेस है ना, तो बेस के साथ रिएक्शन करके क्या बनाएगा, सॉल्ट एंड वॉटर. सो डेफिनेटली यहाँ पे क्या आ जाएगा, सॉल्ट, दैट इज सोडियम कार्बोनेट एंड H2 हो जाएगा. सो स्टूडेंट दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये सब एक दूसरे से लिंक्ड लग रहे हैं अपने को, ठीक है. उसके बाद में नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें, तो आपने स्कूल सेक्शन में लाइम वाटर टेस्ट पढ़ा होगा, तो उसमें जब हम लोग लाइम वाटर में से क्या पास करते हैं, CO2 गैस पास करते हैं, तो मिल्कीनेस आते हैं. और उसमें अगर हम लोग एक्सेस ऑफ CO2 गैस पास करेंगे तो मिल्कीनेस डिसअपियर हो जाता है. ये एंट्रेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज 2 मिनट ध्यान से सुनिएगा. मैं बता रहा हूं, CO2 गैस व्हेन पास्ड थ्रू लाइम वाटर इट टर्न्स लाइम वाटर मिल्की, इट टर्न्स लाइम वाटर मिल्की.
बट अगर आपने एक्सेस ऑफ सीओ टू गैस पास किया तो वो मिल्कीनेस डिसअपीयर हो जाता है. तो मैं एक बार थ्योरी लिख लेता हूं. बट व्हेन एक्सेस ऑफ सीओ टू इज पास, व्हेन एक्सेस ऑफ सीओ टू इज पास, द मिल्कीनेस डिसअपीयर्स, द मिल्कीनेस डिसअपीयर्स. ऐसा क्यों होता है उसका रीजन पूरा डिटेल में समझ लें. ठीक है, तो ध्यान देना. सबको पता होगा लाइम क्या होता है, क्विक लाइम होता है. सीएओ, सीएओ को क्या लोग बोलते हैं, क्विक लाइम. इसको पानी में डालोगे तो क्या बन जाएगा, लाइम वाटर. ठीक है, सो ये एक सॉल्यूशन है CaOH twice, इसको हम लोग बोलते हैं लाइम वाटर. इसके अंदर जैसे आप CO2 गैस पास करते हो तो यहाँ पे बेटा व्हाइट कलर का पीपीटी बनना चालू हो जाएगा, मिल्कीनेस आ जाएगा. CaCO3 प्लस H2 होगा, CaCO3 प्लस H2O. तो ये यहाँ पे इस CaCO3 की वजह से, इसको चूना बोलते हैं, इसकी वजह से मिल्कीनेस आता है. क्या आता है, मिल्कीनेस. और ये इनसॉल्युबल कंपाउंड है, पानी में डिजोल्व नहीं होगा, तो इस वजह से मिल्कीनेस दिखेगा. बट अगर आप कंटिन्यूअसली CO2 गैस पास करते जाते हो, कैसे, जैसे अगर मेरे पास में CaCO3 तो है ही है पानी के अंदर, वही सॉल्यूशन के अंदर और CO2 गैस पास करो, और CO2 गैस पास करोगे तो ये कार्बोनेट से, अभी ये क्या है, कैल्शियम कार्बोनेट है. ठीक है ना, और बन जाएगा कैल्शियम बायकार्बोनेट. बट एक इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग चीज ये है कि कैल्शियम बायकार्बोनेट, बायकार्बोनेट्स ऑफ ग्रुप नंबर 2 सॉल्ट. ग्रुप नंबर 2 मतलब बेटा मांगे कार, स्कूटर बाप राजी. ग्रुप 2 के बायकार्बोनेट्स कौन सा, सॉल्युबल. तो ये कंपाउंड क्या है, सॉल्युबल है, और सॉल्युबल है तो डेफिनेटली मिल्कीनेस भी क्या हो जाएगी, डिसअपीयर हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी. तो इस वजह से यहां पे अगर आपने CO2 गैस एक्सेस में पास किया तो वो मिल्कीनेस डिसअपीयर हो जाएगी. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टेस्ट है फॉर CO2 गैस, कि जब उसको लाइम वाटर में से पास किया जाता है तो उसका मिल्कीनेस आता है, और फिर अगर एक्सेस ऑफ CO2 गैस पास करेंगे तो मिल्कीनेस डिसअपीयर हो जाता है. तो एंट्रेंस एग्जाम में आपको क्या पूछेंगे कि मिल्कीनेस डिसअपीयर होने का रीजन क्या है, कौन सा ऐसा कंपाउंड बनता है. सो इट इज कैल्शियम बायकार्बोनेट, एंड बायकार्बोनेट्स ऑफ ग्रुप नंबर 2 आर इनसॉल्युबल, की सॉल्युबल दे आर सॉल्युबल, सॉरी दे आर सॉल्युबल, एंड कार्बोनेट्स आर इनसॉल्युबल. ठीक है, तो ये पीपीटी बन जाएगा, बट ये तो डिसॉल्व हो जाएगा, तो मिल्कीनेस भी डिसअपीयर हो जाएगा. इसके अलावा भी थोड़े प्रॉपर्टीज और यूजेस है, वो हम लोग डिस्कस करते हैं. एक बार फोटो ले लो. ओके स्टूडेंट्स, सो लेट अस कंटिन्यू विद द प्रॉपर्टीज. नेक्स्ट इज CO जो था वो क्या था, इट इज कंबस्टिबल इन वर्ल्ड, बट इट विल नॉट सपोर्ट कंबस्शन. बट CO2 के केस में बेटा दोनों है, मतलब इट इज नाइदर कंबस्टिबल, इट इज नाइदर कंबस्टिबल नॉर सपोर्ट्स कंबस्शन, नॉर सपोर्ट्स कंबस्शन. ना तो खुद कंबस्टिबल है और ना ही कंबस्शन को सपोर्ट करता है CO2 के बारे में. दूसरी बात, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वो CO2 के बारे में ये कि इट इज इजीली लिक्विफाइबल गैस, इट इज इजीली लिक्विफाइड, इट कैन बी इजीली लिक्विफाइड. इसका जो क्रिटिकल टेम्परेचर मैंने स्टेट्स ऑफ मैटर में बताया था, इट इज अप्रोक्सीमेटली 31 डिग्री सेल्सियस. ठीक है, सो ये इसको आप इजीली लिक्विफाई कर सकते हो. और इफ, वेरी इंपॉर्टेंट, इफ CO2 इज Passed under pressure through a nozzle. अगर इसको under pressure nozzle के अंदर से छोटे से hole में से pass किया जाता है through a nozzle, then it forms solid carbon dioxide. Solid carbon dioxide जो कि हम लोग बहुत बार use भी करते हैं. इट इज अ रेफ्रिजरेंट, एक कूलिंग एजेंट है. इसी को हम लोग ड्राई आइस भी बोलते हैं. क्या बोलते हैं, ड्राई आइस, जो हम लोग आगे ऑर्गेनिक में बहुत बार यूज करते हैं. जैसे मैंने ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ इसका रिएक्शन करवाया था, तो बाद में आपको बहुत सारे कंपाउंड मिले थे, जैसे एसिड मिला था, हमने प्रिपेयर किया था. तो ड्राई आइस, इसको ड्राई आइस क्यों बोलते हैं, बिकॉज अगर मेरे पास में ये कूलिंग एजेंट है, ये व्हाइट कलर का ही होता है, सॉफ्ट मटेरियल है. अगर हम लोग के पास में ये समझो यहाँ पे क्या रखा हुआ है, सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड रखा है ड्राई आइस, तो ये सप्लाई होता है डायरेक्टली, ये डायरेक्टली सप्लाई होता है, मतलब डायरेक्टली सॉलिड से किस में जाता है, वो गैस में जाता है, लिविंग नो रेसिड्यू, मतलब ये पीछे कुछ भी पानी जैसा कुछ छोड़ता नहीं है. जैसे अगर हम लोग आइस को अगर पेपर पे रखे तो वो धीरे धीरे मेल्ट होता है, तो पेपर भी गीला हो जाएगा. बट इसके केस में क्या होता है, ये डायरेक्टली सॉलिड से गैस में जाता है डायरेक्ट, जैसे कैंपर जैसा होता है सप्लाई होता है, वैसे ये जाता है. इस वजह से इसको ड्राई आइस बोलते हैं, ये आइस जैसा ही दिखता है. बहुत बार अगर आप आइसक्रीम मंगवाते हो बाहर से,
जैसे 0 डिग्री आइसक्रीम मैंने सुना है, उसमें कैसा होता है कि जब आप मंगाते हो बाहर से तो वो लोग क्या करते हैं, अगर समझो डिलीवरी बहुत दूर है तो जो आइसक्रीम के पैकेट्स होते हैं उसके आजू बाजू में ड्राई आइस डाल देते हैं। ड्राई आइस मतलब सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड ही होता है, तो वो क्या होता है कूलिंग एजेंट है जो उसको मेल्ट नहीं होने देगा। ये तो बहुत ज्यादा टेम्परेचर को लो कर देता है। अगर उसको आप ईथर के साथ में, ड्राई आइस को सुनो ध्यान से, ड्राई आइस को अगर ईथर के साथ मिक्स कर दो तो -80 to 100 -100 डिग्री सेल्सियस तक का टेम्परेचर करवा सकता है वो। सो ये कूलिंग एजेंट या रेफ्रिजरेंट के तौर पे यूज होता है जब आपको कोई ट्रांसपोर्ट करना होता है कोई चीज को एक जगह से दूसरी जगह पे, जैसे कोई आइसक्रीम है या फिर जो चीज खराब हो सकती है, पेरिशेबल फूड है या ऐसी चीजों को ठंडा रख के अगर हम लोग उसको कोल्ड स्टोरेज के तौर पे ट्रांसपोर्ट करना चाहते हैं तो वहां पे ड्राई आइस का बहुत बड़ा रोल होता है। तो स्टूडेंट दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, दिस इज इंपॉर्टेंट, याद रखना इसके बारे में, ड्राई आइस के बारे में। उसके बाद में एक और प्रॉपर्टी बताता हूँ, ध्यान देना। अगर हम लोग बात करें तो CO2 क्या है बच्चों, एक एसिडिक ऑक्साइड है। तो अगर ये एसिडिक ऑक्साइड कभी बेसिक ऑक्साइड के साथ रिएक्ट कर ले, जैसे मेटल ऑक्साइड लाइक K2O है, Na2O है, तो डेफिनेटली इट विल फॉर्म व्हाट, K2CO3, दैट मींस दे विल गिव कार्बोनेट। लाइक CO2 का रिएक्शन अगर मैं Na2O के साथ करवा दूं सो इट विल गिव मी Na2CO3, ठीक है। उसके बाद में प्लांट जो है यूजेस CO2 इन द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस। इन द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस, फोटोसिंथेसिस में बच्चों प्लांट यूज करते हैं किसको, CO2 को। उससे उनका फूड प्रिपेयर होता है, जो ग्लूकोज आपको पता होगा, तो 6 टाइम CO2 + H2O यहाँ पे बनेगा आपका क्या, C6H12O6 + साथ में O2 गैस बनेगा। आप इसको बैलेंस कर लेंगे, मैं बैलेंस नहीं कर रहा, साथ में ATP जनरेट होता है। नाउ स्टूडेंट्स दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट यूजेस हो गया। अगर मैं बात करूँ स्ट्रक्चर ऑफ CO2 की, स्ट्रक्चर ऑफ CO2 की, तो इसमें कार्बन जो होता है वो sp हाइब्रिडाइज होता है। ये देखिए यहाँ पे हर एक ऑक्सीजन ने डबल बॉन्ड बनाया है, हर ऑक्सीजन के पास में दो दो लोन पेयर होते हैं स्टूडेंट्स। यहाँ पे कार्बन के पास में एक भी लोन पेयर नहीं, बिकॉज इसने ऑलरेडी चारों बॉन्ड बना दिए। सो दिस इज सिग्मा बॉन्ड, दिस कार्बन इज sp हाइब्रिडाइज एंड द बॉन्ड एंगल इज गोइंग टू बी 180 डिग्री, बिकॉज इट इज अ लीनियर स्ट्रक्चर। सो दिस इज लीनियर स्ट्रक्चर एंड वेरी इंपॉर्टेंट एंट्रेंस पॉइंट ऑफ व्यू क्वेश्चन, दिस इज अ पाई बॉन्ड विच इज फॉर्म बिटवीन 2p 2p, ठीक है ना। 2p 2p क्यों, बिकॉज ये इसका 2p ऑर्बिटल है और इसका भी 2p ऑर्बिटल है, तो बहुत बार इसको ऐसे नहीं लिख के हम लोग पी पाई भी बोलते हैं। पी पाई का मतलब होता है पाई बॉन्ड फॉर्म बाय पी ऑर्बिटल ओवरलैपिंग। पाई बॉन्ड तो है बहुत सारे ऑर्बिटल से बनता है, जैसे डी ऑर्बिटल से भी बनता है, बट हम लोग डिटेल्स में तो NOCP में पढ़ते हैं। यहाँ पे याद रखना इट इज पी पाई बॉन्ड एंड 2p 2p है, तो डेफिनेटली इट विल बी मच मोर स्टेबल। अगर हम लोग बात करें सिलिकॉन के केस में या फिर लोअर एलिमेंट्स के केस में तो ये फॉर्म नहीं होता है। सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, इसका ये आपको स्ट्रक्चर याद रखना, ठीक है। दिस इज अ लीनियर स्ट्रक्चर एंड डेफिनेटली नॉन पोलर होगा, क्यों, हु इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, ऑक्सीजन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो इसका डायपोल मोमेंट क्या हो जाएगा, 0। सो इट इज नॉन पोलर, सो म्यू इज गोइंग टू बी इक्वल टू 0, करेक्ट। नाउ इफ यू टॉक अबाउट द यूजेस ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड के यूजेस क्या होते हैं स्टूडेंट्स, सो आप लोगों को मैंने थोड़े टाइम पहले बताया था जो कोल्ड ड्रिंक्स होते हैं, जब कोल्ड ड्रिंक को आप ग्लास में डालते हो उसके अंदर से गैस निकलता है कंटिन्यूअसली, वो कार्बोनिक एसिड डीकम्पोज होता है। सो इट इज यूज इन द मैन्युफैक्चर ऑफ एरिटी ड्रिंक्स, कोल्ड ड्रिंक्स जो होते हैं या फिजी ड्रिंक्स जो होते हैं उनको प्रिपेयर करने में यूज होता है। सेकेंड, ड्राई आइस मतलब सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड होता है, याद रखना ड्राई आइस इज नथिंग बट सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड। सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड इज यूज एज अ रेफ्रिजरेंट, मैंने आपको पहले बोल दिया था। इसका टेम्परेचर अगर आप ईथर के साथ मिक्स करते हो तो ईथर के साथ मिक्स करने के बाद इसका टेम्परेचर -80 to -100 डिग्री सेल्सियस तक का हो जाता है। सो दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट यूज, याद रखना इस कोरोना काल में बेटा इसका यूज बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों, कार्बोजेन। व्हाट इज कार्बोजेन, कार्बोजेन इज अ मिक्सचर ऑफ O2 गैस एंड CO2 गैस, ठीक है ना। CO2 का मिक्सचर में परसेंटेज कितना होना चाहिए, ओनली 5 to 10%। ये एक ऐसा मिक्सचर है जो आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन, जो आपने बोला वेंटिलेटर बोलते हैं ना, उसके लिए आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन के तौर पे हम लोग कार्बोजेन का मिक्सचर दे सकते हैं। जो निमोनिया के पेशेंट्स होते हैं या फिर जो CO पॉइजनिंग के पेशेंट्स होते हैं उनको आप, जो विक्टिम्स होते हैं उनको आप ये मिक्सचर आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन के थ्रू दे सकते हैं। दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सो कार्बोजेन विच इज अ मिक्सचर ऑफ O2 एंड CO2, 5 to 10% ओनली CO2,
used for artificial respiration in case of pneumonia patients and victims of what? Carbon monoxide poisoning. Carbon monoxide मैंने आपको इसके पहले बताया था उसके uses में. कार्बन मोनोक्साइड जो है वो एक हाईली पॉइजनस गैस है जो अपने हेमोग्लोबिन के साथ कंबाइन होकर क्या बनाता है, कार्बोक्सी हेमोग्लोबिन बनाता है. जनरली जो आपका हेमोग्लोबिन है वो तीन कंपाउंड से ज्यादा बहुत क्विकली कॉम्प्लेक्स बनाता है, एक है ऑक्सीजन, एक है कार्बन मोनोक्साइड और एक साइनाइड. आपने सुना होगा साइनाइड इज अ पॉइजन. साइनाइड के केस में वो जो कॉम्प्लेक्स बनता है वो कार्बन मोनोक्साइड के कॉम्प्लेक्स से भी ज्यादा स्टेबल होता है. इसके लिए अगर आपको एक सिंपल सा एग्जाम्पल बोलू कि ये चौक अगर है इसको मैं पाउडर फॉर्म में कर दू, समझो ये साइनाइड है, इसके पाउडर फॉर्म में कर दो, इसका जो छोटे से छोटा पार्टिकल जो इतना छोटा पार्टिकल हो सकता है अगर वो जीप पे रख दो तभी मैं मर जाऊंगा बिकॉज वो इतना ज्यादा पॉइजनस होता है स्टूडेंट्स. सो नेक्स्ट इज इट इज यूज इन द मैन्युफैक्चर ऑफ Na2CO3. जैसे Na2CO3 हमने अभी पढ़ाई है, K2CO3 वॉशिंग सोडा बोलते हैं हम लोग, ठीक है. एंड इट इज ऑल्सो यूज इन फायर एक्सटिंग्विशर. फायर एक्सटिंग्विशर में आपने देखा होगा जो रेड कलर के बॉटल्स लगे होते हैं, अभी तो बहुत जगह पे कंपलसरी कर दिया है स्टूडेंट्स. तो उसमें क्या होता है, उसके अंदर सल्फ्यूरिक एसिड का एक बल्ब होता है और नीचे बायकार्बोनेट होता है, सोडियम बायकार्बोनेट. आई राइट द रिएक्शन ओवर हियर. सोडियम बायकार्बोनेट इज NaHCO3 और उसके अंदर एक बल्ब होता है H2SO4 का. तो जब कहीं आग लग जाती है तो हम लोग नॉब को प्रेस करते हैं तो जो H2SO4 का बल्ब होता है वो टूट जाता है और वो H2SO4 पूरा गिरता है किसके ऊपर, सोडियम बायकार्बोनेट के ऊपर. एंड इट फॉर्म्स Na2SO4, ठीक है, मैं बैलेंस नहीं कर रहा हूं, प्लस H2O प्लस CO2. तो ये जो CO2 है ये गैस है, बाकी तो क्या है, वाटर है और Na2SO4 उसके अंदर डिसॉल्व हो जाएगा. तो जो CO2 गैस है वो सिलेंडर के अंदर बनना स्टार्ट होगा और बहुत ज्यादा अंदर प्रेशर बनना चालू हो जाएगा. तो जब आप नॉब को प्रेस करोगे तो कौन सा गैस बाहर आएगा, CO2 गैस आएगा. तो CO2 गैस क्या है, इट नाइदर कंबस्टिबल नॉर सपोर्ट्स व्हाट कंबशन. तो समझो कहीं पे आग लगी हुई है, तो कहीं पे अगर आग लगी हुई है तो वो उसके ऊपर एक ब्लैंकेट का काम करता है. बेसिकली आग क्यों जल रही है, कंटिन्यूअसली क्यों होती है, बिकॉज वो एयर के कॉन्टेक्ट में, कोई भी चीज किसके प्रेजेंस में जलती है, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में. तो जहां पे भी आग लगी हुई है तो वो क्या करता है, आग के ऊपर एक ब्लैंकेट का काम करता है. एक ब्लैंकेट का काम करेगा तो वो एयर जो के अंदर जो ऑक्सीजन है और जो फायर है उसके बीच में एक क्या कर रहा है, एक ब्लैंकेट का काम कर रहा है. तो एयर जो है वो फायर के डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में नहीं आ रही, और अगर डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में नहीं आएगी स्टूडेंट्स तो डेफिनेटली फायर क्या हो जाएगी, थोड़े टाइम के बाद बुझ जाएगी. इसको हम लोग फायर एक्सटिंग्विशर भी बोलते हैं. एक बात इसमें जरूर याद रखना स्टूडेंट्स, CO2 को या फिर कार्बन डाइऑक्साइड को कभी भी एक्टिव मेटल्स जो होते हैं उनकी वजह से अगर कहीं आग लगे, जैसे सोडियम में को पानी में डाल दिया उसकी वजह से आग लग गई है, तो उसमें कभी ये यूज नहीं करना है, उसके अंदर और ये एक्सप्लोर ही करेगा. तो स्टूडेंट्स डू रिमेम्बर, ये है यूजेस जो मैंने यहाँ पे कवर कर लिया है. थोड़ा सा थ्योरेटिकल पार्ट था बट हम लोग ने प्रिपरेशन ऑफ प्रॉपर्टीज कम्प्लीट किया. दिस वॉज योर लेक्चर नंबर 3. इन लेक्चर नंबर 4 वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद कार्बाइड्स. नाउ लेक्चर नंबर 4 में मैं सिर्फ कार्बाइड्स ही पढ़ाऊंगा. बहुत सारे टाइप के कार्बाइड्स होते हैं, मेटालिक कार्बाइड, इंडस्ट्रियल कार्बाइड्स होते हैं, मेटालिक कार्बाइड्स आर आल्सो नोन एज इंडस्ट्रियल कार्बाइड, कोवेलेंट कार्बाइड्स होते हैं, उसके अंदर सॉल्ट लाइक कार्बाइड. जैसे हमने हाइड्राइड्स के अंदर पढ़ा था वैसे कार्बाइड्स के अंदर भी हम लोग बहुत सारी चीजें पढ़ेंगे एंड वो टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है. तो स्टूडेंट्स लेक्चर नंबर 4 में वी आर गोइंग टू टॉक ओनली अबाउट कार्बाइड्स, ठीक है. लेक्चर नंबर 4 में कार्बाइड्स के बारे में बात करेंगे एंड देन लेक्चर नंबर 5 में वी विल टॉक अबाउट सिलिकेट्स एंड अदर कंपाउंड्स ऑफ सिलिकॉन. सो बेसिकली मेरे साइड से शायद से और 3 लेक्चर्स अभी भी लगेंगे. सो इन 6 लेक्चर्स योर ग्रुप नंबर 14 विल गेट कवर्ड. So students, we will meet in the next lecture with the concept of carbides. Only carbides will be covered in that lecture. So till then, thank you students.